तो दोस्तों आज हम आपको खांसी और आपके फेफड़ों की मजबूती के लिए बहुत ही शानदार नुस्खा देने वाले हैं। और ये नुस्खा तीर बाहदफ का नुस्खा है जिसको हकीम वजीर चंद साहब ने दिया है। तो आइए मैं नुस्खा नंबर दिखा देता हूँ आपको। बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है, इसको इस्तेमाल करेंगे तो आप याद रखेंगे आपकी खांसी, आपके दम, आपके फेफड़ों की सारी बीमारियाँ इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। तो ये देखिए 313 नंबर पर ये नुस्खा है। दवा दमा व साल बलगमी यानी दमे के लिए और बलगमी खांसी के लिए, सभी तरह के फेफड़ों के अमराज के लिए नुस्खा है। चलिए बात करते हैं नुस्खे को कैसे इस्तेमाल करना है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया तीर बहदफ का वो नुस्खा, तो दोस्तों उस नुस्खे के बारे में बात करते हैं। आपके फेफड़े दोस्तों, आपने मालूम होगा आपको कि सांसों पर दारो मदार है। सांस जब तक आ रही है आदमी जिंदा है। तो दोस्तों इन सांसों का जो ताल्लुक है वो आपके फेफड़ों से है, आपके लंग्स से है। तो दोस्तों जरूरत इस बात की है कि आपके फेफड़े तंदुरुस्त हों, तभी आप अच्छी तंदुरुस्ती आपको हासिल हो सकती है। अगर फेफड़े कमजोर हैं, आपने देखा होगा ट्यूबरकुलोसिस के मरीज, जो टीबी का मरीज होते हैं, उनके फेफड़ों की ही उनके अंदर दिक्कत होती है और उनका जिस्म सूख कर कांटा हो जाता है। तो दोस्तों जिसके फेफड़े जितने ज्यादा मजबूत होते हैं, उनके सेहत भी उतनी ही ज्यादा अच्छी होती है। दोस्तों बात करते हैं कि कभी ऐसा भी हो जाता है किसी इन्फेक्शन के चलते या किसी भी वजह से ऐसा होता है कि फेफड़ों में कोई इन्फेक्शन हो जाता है या जख्म पैदा हो जाते हैं। तो दोस्तों बड़ी बुरी कंडीशन हो जाती है। और ऐसी कंडीशन में कभी कभी ऐसा भी होता है खांसी के साथ में या मुंह से किसी भी सूरत में खून जो है वो जारी हो जाता है। और देखकर इंसान एकदम चौंक जाता है, डर जाता है कि अब क्या होगा। अब मुझे खून आने लगा है, मुझे ट्यूबरकुलोसिस हो गई है, टीबी हो गया है, मेरे फेफड़े खराब हो गए हैं, बेकार हो गए हैं, अब मैं ज्यादा दिन तक जी नहीं पाऊंगा। तो दोस्तों अल्लाह ताला ने हर चीज का इलाज, हर मर्ज का इलाज इसी दुनिया में मुहैया करके रखा है हम बंदों के लिए। लेकिन हम बंदे थोड़े से नाफरमान हैं, हमें भी अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी करनी चाहिए दोस्तों। तो वो नुस्खा क्या है, बहुत ही मैंने दिखाया था अभी आपको। सिर्फ वाहिद चीज, एक ही चीज आपको लेनी है, जिसको देखिए अड़ूसा कहते हैं। और इसको अगर मैं बात करूं आयुर्वेद में तो उसको अड़ूसा कहा जाता है। अगर यूनानी तिब की बात करूं तो इसको उरूसा कहा जाता है और इसको बांसा भी कहा जाता है दोस्तों। और कहीं कहीं गांव के इलाकों में इसको बिसौटा भी कहा जाता है। मैंने आपको कई नाम बताए हैं, आपकी जुबान में इसको क्या कहते हैं आप इसको सर्च करके जब देखेंगे तो आपको आपकी जुबान का पता चल जाएगा इसको क्या कहते हैं। बहरहाल क्या करना है दोस्तों, देखिए इसकी पत्तियां भी, ये इतनी खास बूटी है सांस के अमराज के लिए, खांसी के लिए, क्योंकि ये भी फेफड़ों से मुताल्लिक होती है, कि इसको हुक्मा की माँ कहा जाता है, हकीमों की माँ कहा जाता है, अतिब्बा की माँ कहा जाता है। तो दोस्तों बहुत ही ज्यादा काम की ये बूटी है। इसके पत्ते भी अगर जो शानदार आप इस्तेमाल करें तो वो भी आपके जो फेफड़ों के अमराज हैं वो दूर हो जाते हैं। लेकिन हम यहाँ उस कंडीशन की बात कर रहे हैं जबकि फेफड़ों से खून जारी हो गया हो, या इस नौयत पर हो कि खून जारी होने वाला हो, फेफड़े बहुत ज्यादा कमजोर लागर हो गए हो या फेफड़ों में जख्म हो गया हो। तो उस सूरत में इस पौधे के फूल, जी हाँ दोस्तों, सफेद रंग के फूल होते हैं और बड़े प्यारे से फूल होते हैं। बहुत ज्यादा जंगलों में इसको आप देख सकते हैं, आसानी से ये मिल जाता है। और इसका पत्ता आम के पत्ते के मुशाबे होता है, छोटी झाड़ीदार ये पौधा होता है। इसके आप फूल इकट्ठे कर लीजिए, काफी सारे फूल इकट्ठे कर लीजिए। एक एक पेड़ पर बहुत बहुत सारे फूल होते हैं इस पर, तो फूल इकट्ठा कर लीजिए। अब इन फूलों को आप शक्कर मिला के अच्छी तरह से इसको रगड़ लीजिए, अच्छी तरह से हाथ से। शक्कर या ये चीनी जो होती है आपकी, ये भी ले सकते हैं आप। इसको अच्छी तरह से हाथ से रगड़ के आप इसमें फूलों को अच्छी तरह से मसल दीजिए चीनी के साथ में। अब इसको क्या करिए, जब ये अच्छी तरह से मसल जाए, आप ऐसे समझ लीजिए तकरीबन आपने अगर 1 किलो फूल लिए हैं तो उसमें आप अगर 250 ग्राम, 250 ग्राम अगर शक्कर शामिल कर देते हैं, वो काफी है आपके लिए। तो उसको फिर शीशे के मर्तबान में आप उसको रख दीजिए और उसको धूप में कुछ दिन तक रखिए। आप देखेंगे कि दोनों चीजें एक एक जगह एक जान हो जाती हैं। तो फिर आप उसको आप इस्तेमाल के लायक समझिए कि इस्तेमाल के लायक हो चुका है दोस्तों। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है,
وہ گلقند بنایا آپ نے بانسا کے یا عروسا کے پھولوں کا، اب اس کو آپ 1 چمچ دودھ کے ساتھ میں صبح میں اور 1 چمچ شام کو استعمال کریں گے دوستو، اس کا رزلٹ اتنا پیارا ہے، اتنا اچھا ہے کہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اگر خون بھی جاری ہو گیا ہے پھیپھڑوں سے تو وہ بھی کچھ ہی دن میں انشاءاللہ تعالی خون آنا بند ہو جائے گا، اور اسی طرح سے آپ اس کو زیادہ دن تک استعمال کرتے رہیں تو انشاءاللہ پھیپھڑوں کی حالت سدھر جائے گی، پھر تنفس میں سانس لینے میں جو پریشانی دقت ہوتی تھی انشاءاللہ وہ بھی دور ہو جائے گی، یہاں تک کہ دما کے لیے بھی یہ بوٹی جو ہے بہت کام کرتی ہے۔ تو دوستو اس کو استعمال کریے۔ اب کب تک استعمال کرنا ہے تو دوستو یہ تو حالت پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پھیپھڑوں کی حالت کیا ہے۔ اگر خون جاری ہو گیا ہے تو اس کو آپ کم سے کم 2-3 مہینے تک کنٹینیو رکھیں اور انشاءاللہ تعالی پھیپھڑے آپ کے بہت اچھی حالت میں ہو جائیں گے۔ اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں دوستو، بہت ہی کام کے نسخے انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو دیں گے۔ اپنے بھائی کے ساتھ میں رہیں انشاءاللہ۔ اور دوستو اگر ویڈیو آپ کو لگا ہو یہ کام کی ہے، معاشرے کے کام کی ہے، آپ کے کام کی ہے تو اس کو لائک ضرور کر دیجئے، اور ایک گزارش ہے کہ آپ نوٹیفیکیشن بیل آئیکن ضرور پریس کر دیجئے، کیونکہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بہت ہی اچھا سا نسخہ ہے یہ تمام عوام کو مل جائے اور لوگ اس کا فائدہ اٹھا سکیں، اس وقت اگر آپ نے نوٹیفیکیشن بیل کو آن نہیں کیا ہے تو وہ آپ تک نہیں پہنچ پاتا ہے۔ تو دوستو پھر ملیں گے کسی ایک اور بیماری کو لے کر، اس کا بہت ہی اچھا سا علاج لے کر، تب تک اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ وبرکاتہ۔